हेलो दोस्तों, मैं हूँ आउल और मैं रात का किंग हूँ। आज मैं आपको अपने कुछ अमेजिंग सीक्रेट्स बताने वाला हूँ। मैं रात में भी सब कुछ क्लियरली देख सकता हूँ। मेरी आंखें इतनी पावरफुल हैं कि अंधेरे में भी मुझे सब दिखाई देता है। सबसे अमेजिंग बात, मैं अपना सर 270 डिग्री तक घुमा सकता हूँ। इसे मैं बिना बॉडी मूव किए हर डायरेक्शन में देख सकता हूँ। और मैं बिना आवाज के भी उड़ सकता हूँ, जिसके वजह से मैं चुपके से अपना शिकार पकड़ लेता हूँ। तो दोस्तों, आज आपने मेरे बारे में अमेजिंग फैक्ट सीखे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।